अरे क्या बताएं भैया, जिंदगी में पहली बार ट्रेन में बैठे हैं, लेकिन इतना ज्यादा मजा आ रहा है ना, किसी को हम बता नहीं सकते। हाँ तो ज्यादा मजा आ रहा है तो कूद जाओ खिड़की से, कौन सी दिक्कत हो रही है? लाला इतनी तेज मारेंगे ना खोपड़ी फूट जाएगी। मजा आ रहा है तो खिड़की से काहे कूद जाए? अरे तो भैया ज्यादा मजा लेना है तो खिड़की से कूदना ही पड़ेगा, क्योंकि जिसको ज्यादा मजा लेना होता है ना वो ट्रेन की खिड़की से कूद जाता है। अबे इतनी छोटे हो, इतनी बड़ी बड़ी बातें करते हो, खोपड़ी फाड़ देंगे, बता दे रहे हैं। कौन सा मजा आ जाएगा खिड़की से कूद जाएंगे तो? ए चाचा कूद के देखो, स्वर्ग खिड़की के बाहर इंतजार कर रहा है आपका। एक बार कूदो, सीधा स्वर्ग में जाओगे। अच्छा मतलब तुम सही कह रहे हो। अरे यार हमको स्वर्ग से बड़ा लगाव है। लाओ अच्छा कूद के देखें सच में स्वर्ग जाते हैं कि नहीं। अबे सुनो, बैठ जाओ, झूठ बोल रहा, चले जाओगे भगवान के पास। काहे भैया तुमको कौन सी तकलीफ होने लगी अगर हम स्वर्ग जा रहे हैं तो? हाँ तो जाओ यार, हमारा कहाँ जा रहा है, जाओ। जिंदगी में कभी वापस नहीं आ पाओगे अगर स्वर्ग एक बार चले गए। अबे मतलब एकदम चूतिए हो। मतलब हम स्वर्ग जाएंगे, टहल घूम के फिर चले आएंगे बढ़िया से चाट फुल्की खा के। तुमको क्या लग रहा है वही जिंदगी बिताएंगे हम अपनी? क्यों चाचा सही कह रहे हैं कि नहीं? अरे भैया तुम लोग हो ज्ञानी इंसान और हम हैं अनपढ़। तुम लोग जानो क्या कर रहे हो क्या नहीं कर रहे हो। हम तो सिर्फ आईएएस की तैयारी कर रहे हैं, इतना जानते हैं। अच्छा मतलब तुम आईएएस की तैयारी कर रहे हो इस उम्र में? काहे भैया इस उम्र में आईएएस की तैयारी करने में कोई पाबंदी है क्या? पाबंदी नहीं है, नौकरी नहीं मिलेगी, क्योंकि इतना ज्यादा उम्र जिसका हो जाता है ना फिर नौकरी नहीं मिलती उसको, कितना भी पढ़ा लिखा हो। बैठ चुप्पे, नहीं ट्रेन के बाहर फेंकेंगे। यात्रा करने दो हमको शांति वाला। अरे चाचा तुमसे बहस करना बेकार है। ठीक तुम यात्रा करो, हम बातें करेंगे इन लोगों से। और बताओ भैया क्या चल रहा है इस समय? छोटू एक काम करो, या छोटू बोलो या तो भैया बोलो या तो सर बोलो। अरे यार हमको समझ में नहीं आ रहा तुमको सर काहे बोले हम? इतनी ज्यादा उम्र तो नहीं है तुम्हारी सर कहने वाली। हाँ तो चाचा इतनी तेज मारेंगे तुमको ना, उम्र से मतलब नहीं होता, कितना पढ़े लिखे हैं ये मायने रखता है सर कहने के लिए। और क्या तुमको क्या लगता है पढ़े लिखे नहीं हम? हम भी पढ़े लिखे हैं भैया, वो पढ़ा लिखा ये तो हम मान सकते हैं, लेकिन तुम तो एकदम पागल लगते हो। तुम कैसे पढ़े लिखे हो? अबे मतलब तुम हमको हल्के में ले रहे हो? हम भी पढ़े लिखे, इतना ज्यादा पढ़े, आईएएस ऑफिसर फेल हमारे आगे। अरे भैया क्या बताएं तुम लोगों को, यहाँ पर इतने ज्यादा ज्ञानी लोग बैठे हैं ना कि यहाँ हमारा बैठने का मन नहीं कर रहा है, इसलिए हम चल रहे हैं। हाँ तो ठीक है, इतना जल्दी तुम यहाँ से निकल लो, यहाँ तुमको कोई गोड़ नहीं धरेगा। तुम चाचा रुक जाओ थोड़ी देर, चल निकल। हाँ तो छोटू लाला तुम कितना पढ़ाई किए हो बेटा बता दो। बेटा ना कहना हमको, क्योंकि हम किसी बेटे नहीं, अपने बाप के बेटे हैं। वो पढ़ाई इतना ज्यादा की है तुम सुन के बेहोश हो जाओगे एक बार। काहे बेटा मेथेन गैस निकलता क्या तुम्हारे पिछवाड़े से? मेथेन गैस नहीं निकलता, वो जो गैस का नाम है बेहोश करने वाली गैस, वो नाम भूल गए नहीं बता देते। अबे पगले तुम भी बताओ कितना पढ़े हो? अबे इतनी तेज तुमको मारेंगे अगर दोबारा हमको पगले बोला तो हम ट्रेन के बाहर फेंकेंगे, स्वर्ग की दुनिया देखोगे। अरे भैया तब तक तुमसे अच्छा कोई नहीं है। पगले भैया पगले भैया पगले भैया, जाओ अब तुम सीधा स्वर्ग में गिरोगे। वैसे पगले भैया एक बात नहीं समझ में आई, क्या प्रूफ है कि वो स्वर्ग में गिरेगा? रुको हम तुमको लाइव प्रेजेंटेशन करके दिखाते हैं कि वो स्वर्ग में गया कि नहीं, जाके मिल लेना तुम उससे। क्या बताएं भैया, हम किस एंगल से पागल दिखते हैं हमको पता ही नहीं चलता है। आप लोग एक काम करना, बेसिक कार्टून टीवी वाला चैनल सब्सक्राइब करना, नहीं तो वही हंसता होगा जो हुआ है उसका। नहीं इतनी औकात नहीं है, लेकिन चैनल सब्सक्राइब कर लो। मिलेंगे अगली वीडियो।